हेलो प्यारे प्यारे बच्चों, आज मैं हम यहाँ पर एक खिलौने को, एक टॉय को अनबॉक्सिंग करने वाले हैं। तो वो क्या है ये आप देख सकते हैं। ये है टॉकिंग टॉम। क्या आपने पहले कभी टॉकिंग टॉम देखा है? और देखा ही होगा क्योंकि पहले अक्सर ये मोबाइल्स में ही चलाने के लिए मिलता था, लेकिन इस टॉय को असलियत में बना दिया गया है ताकि आप फ़ोन में गेम ना खेल के आप यहाँ पर टॉकिंग टॉम की गेम खेल सकें। तो चलिए हम इसे अनबॉक्स करते हैं और बताती हूँ ये कैसे खेला जाता है। तो चलिए शुरू करते हैं। पहले हमें इसे यहाँ से ओपन करना है। तो मैंने इसकी जो टेप थी वो पहले हटा दी और यहाँ से इसे खोल लेते हैं और ये हमारा निकल आता है टॉकिंग टॉम। वाओ, वेरी गुड। तो ये इस तरह से ऐसे बॉक्स में निकलता है। तो हम इसे निकाल लेते हैं और ये देखो, ये है हमारा टॉकिंग टॉम। और यहाँ पर दिया हुआ है, इसमें बैटरी लगानी है। पीछे से यहाँ पर हमें इसे ओपन करना होगा, स्टार्ट एंड ऑफ। तो ये चलता है। तो प्यारे प्यारे बच्चों, ये आपको कैसा लगा तो मुझे ज़रूर बताइएगा। और इसके पूरे फीचर्स अगर आप देखना चाहते हैं, ये किस तरह से चालू होता है कैसे नहीं, वो मैं आपको अगली वीडियो में ज़रूर दिखाऊंगी। तो चलो पहले मैं आपको बैटरीज लगा के दिखा देती हूँ और इसे यहाँ से हम ओपन कर लेते हैं। तो ये यहाँ से ओपन हो जाएगा और यहाँ पे 3 बैटरीज इसमें लगेंगी। तो चलो मैं इसे ऑन कर लेती हूँ। बाकी आपको ये टॉकिंग टॉम कैसा लगा कैसा नहीं, मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो को जल्दी से लाइक ज़रूर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लेगा ऐसे ही प्यारे प्यारे अच्छे अच्छे टॉयज़ के लिए। तो चलिए हम पूरा रिव्यू देते हैं अपने टॉकिंग टॉम को दिखाने के लिए नेक्स्ट वीडियो में। बाय।